psychology subject is not only useful for you, but it also serves humanity. Today the world is facing COVID-19 and most of the people are suffering from fear, anxiety, depression and stress, etc. We are getting increasing rate of suicide cases. Can you tell me the reason behind this? Okay, I will tell you. You know very well that we are living in a commercialized world. Everyone is chasing a blind goal, and that is the main reason of such type of cases. We forgot to find happiness in small things, and we are not satisfied what we have. That is why we are always remain unsatisfied, and when this unsatisfaction reaches on its extreme, it works out in the form of suicides and mental disorders. But only psychology subject teaches us how to cope up with such type of situations and mold them positively. This subject teaches you how to deal with failure. That is most important, because in this world everyone talks about success, but this is the psychology which tells us about failure. Now we will discuss syllabus and marking scheme and some general terms about psychology. Syllabus of psychology, there are 9 chapters in your syllabus. Chapter 1, what is psychology? Chapter 2, methods of inquiry in psychology. Chapter 3, the basis of human behavior. Chapter 4, human development. Chapter 5, sensory, attentional and perceptual processes. Chapter 6, learning. Chapter 7, human memory. And chapter 8, thinking. The last chapter is motivation and emotion. Theory will cover 70 marks and the practical 30 marks. Now come to the chapter 1, what is psychology? It contains introduction, what is psychology, understanding mind and behavior, popular notions about the discipline of psychology, evolution of psychology, development of psychology in India, branches of psychology, themes of research and applications, psychology and other disciplines, psychologist at work, and the last, psychology in everyday life. First topic is, what is psychology? Psychology kya hai? You know students, that there is a misconception about psychology, that we can know what the other person is thinking with the help of psychology. This is totally wrong. Psychology is a scientific study and its field is so vast. Term psychology is derived from two Greek words, psyche plus logos. Psyche means soul, logos means science or study of a subject. Dear students, पहले ये समझा जाता था कि किसी भी person का total behavior उसकी soul पर depend करता है. अगर उसकी soul, mean आत्मा अगर अच्छी है तो वो अच्छे से behave करेगा. अगर उसकी अच्छी soul नहीं है, then उसका behavior भी अच्छा नहीं होगा. उस टाइम पर अगर किसी को मेंटल डिसऑर्डर भी अगर हो जाता था तो माना जाता था कि वो उसकी ख़राब सोल की वजह से गलतियां कर रहा है. बट अब साइकोलॉजी एक साइंटिफिक स्टडी बन चुकी है, सो सोल वर्ड को इसमें से रिमूव कर दिया गया है. साइकोलॉजिक वर्ड में सोल है, बट व्हेन वी डिफाइन साइकोलॉजी, सोल वर्ड इज़ नॉट देयर, बिकॉज सोल इज़ अनसाइंटिफिक वर्ड. We can understand it through the modern definition of psychology. Psychology as a science which studies mental processes, experiences and behavior in different contexts. It means psychology is that science जो किसको study करती है? Mental processes का. यहाँ mental processes क्या है? Thinking, perception, memory, etc. एक्सपीरियंस एंड बिहेवियर मीन किसी भी पर्सन के मेंटल प्रोसेसिंग के बाद जो एक्सपीरियंस वो गेन करता है उसी के अकॉर्डिंग उसका बिहेवियर होता है. साइकोलॉजी इन सबको असेस करने के लिए बायोलॉजिकल एंड सोशल साइंस दोनों को यूज़ करती है, जिससे
जो भी डेटा आफ्टर स्टडी मिले वो सिस्टमेटिक हो. नाउ वी विल टॉक अबाउट मेंटल प्रोसेस एक्सपीरियंस एंड बिहेवियर डीपली. व्हाट इज मेंटल प्रोसेस और मेंटल फंक्शन? Mental process or mental functions are terms often used interchangeably for all the things that individuals can do with their minds. Mental process क्या है? जो हमारे brain के अंदर चलती हैं. Brain के अंदर हमारा mind work करता है. We can't see mind, but we can see through the activities of brain. ब्रेन इमेजिंग के थ्रू हम मेंटल प्रोसेस को जान सकते हैं, समझ सकते हैं. मेंटल प्रोसेसेस में आपका कॉन्शियसनेस एंड अवेयरनेस आते हैं. आप चीज़ों को लेकर कितना अवेयर हैं, कितने कॉन्शियस रहते हैं, ये सब मेंटल प्रोसेसिंग का पार्ट होता है. माइंड इमर्जेस एंड इवॉल्व्स एज अवर इंटरेक्शंस एंड एक्सपीरियंसेस. मेंटल प्रोसेसेस सच एज लर्निंग, रिमेंबरिंग, परसीविंग, feeling are of interest to psychologists. They study these processes to try to understand how the mind works and to help us improve the uses and applications of these mental capacities. जब हम कोई problem solve करते हैं तो अगर उस समय हमारी brain की imaging की जाए तो पता चलता है उस समय brain में बहुत सारी activities चल रही होती हैं. The second is experience. Experiences are subjective in nature. Experiences are influenced by internal and the external conditions of the experiencer. It means जो भी experience हम करते हैं वो subjective होते हैं. Means जरूरी नहीं है कि किसी चीज़ को लेकर हमने जो experience किया वो दूसरे person ने भी वैसा ही किया हो. It's very person to person. For example, कई बार ऐसा होता है कि हमने साथ साथ कोई पार्टी अटेंड की होती है, पर ज़रूरी नहीं होता कि हमारा एक्सपीरियंस अगर उस पार्टी को लेकर अच्छा है तो दूसरे पर्सन का एक्सपीरियंस भी अच्छा ही होगा. सो द नेचर ऑफ एक्सपीरियंस इज सब्जेक्टिव. वी कैन नॉट डायरेक्टली ऑब्जर्व और नो someone else experience. हमें किसी भी person को directly देख कर ये नहीं बता सकते हैं कि उसको कैसा लग रहा है. For example, boss अगर किसी सही बात पर भी किसी employee को सुना रहा होता है तो employee को देख कर boss ये नहीं जान सकता कि वो उस समय क्या experience कर रहा है. Experience ही अपने experience को बता सकता है. We can guess only about the experience of others only. कि वो कितना sad है या फिर happy है, but आप exact नहीं बता सकते वो कितना sad या happy है. There is a word esoteric experiences. ये वो experiences होते हैं जिनको सिर्फ वही व्यक्ति realize कर सकता है जो experiencer है. उसके बताने पर भी हम नहीं समझ सकते. Like a drug addict के experiences. अगर एक drug addict हमें ये बताता है कि किसी drug को लेने के बाद उसकी क्या situation होती है, वो एक अलग दुनिया में पहुंच जाता है, तो हम उस एक्सपीरियंस को नहीं फील कर सकते जब तक कि हम उस ड्रग को ना ले लें. That is called esoteric experiences. Experience depend करता है कि experiencer की internal state पर. अगर कोई person अपनी life से satisfied है तो mostly वो हर एक चीज़ में एक अच्छा experience ही gain करता है. But if he or she has a problem, then उसके experience अच्छी चीज़ों को लेकर भी खराब हो सकते हैं. स्टूडेंट्स कई बार ऐसा भी होता है कि हम एक क्लास में आते हैं स्टडी करने के लिए, तो वहाँ पर क्या होता है कि हमारे साथ घर पर कुछ ऐसे इंसिडेंट हो जाते हैं कि हमारे पेरेंट्स हमें डांट देते हैं या कुछ भी ऐसा कि जिससे हमारा मूड जो है ऑफ हो जाता है. जब हम क्लास के अंदर पहुँचते हैं वहाँ चाहे हमें टीचर अप्रिशिएट भी करे किसी चीज़ को लेकर, लेकिन जब हम क्लास से बाहर निकलते हैं और कोई हमसे पूछता है कि आज आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा स्कूल में, हम कहते हैं बस ठीक रहा, कुछ अच्छा नहीं था. सो जो हमारी मॉर्निंग की इंसिडेंट थी उसने हमें कहाँ इफ़ेक्ट किया? इंटरनली. और उस इंटरनल इफ़ेक्ट ने किस पे डाला? हमारे एक्सपीरियंस पर इफ़ेक्ट डाला. द लास्ट इज़ बिहेवियर्स. बिहेवियर्स आर रिस्पॉन्सेस और रिएक्शंस वी मेक और एक्टिविटीज़ वी इंगेज इन. बिहेवियर्स में भी सिंपल और कॉम्प्लेक्स, शॉर्ट और इंड्योरिंग. सम बिहेवियर्स आर ओवर्ट वाइल सम बिहेवियर्स आर
फॉरवर्ड। बिहेवियर किसका रिस्पॉन्स है? उन सारी मेंटल प्रोसेसेस का जो हमारे माइंड में चलती हैं, प्लस एक्सपीरियंसेस का जो हम करते हैं। इट हैज़ टू टाइप्स, ओवर्ट एंड कोवर्ट। ओवर्ट बिहेवियर कैन बी आउटवर्डली सीन और सेंस्ड बाय एन ऑब्जर्वर। फॉर एग्जांपल, अगर आप किसी की कोई भी चीज़ डैमेज कर देते हो, देन ही विल शो एंगर इन द फॉर्म ऑफ शाउटिंग। सो इट इज़ ओवर्ट बिहेवियर, क्योंकि हम जो एंगर है उसका, वो किसके फॉर्म में आ रहा है? शाउटिंग के रूप में, और शाउटिंग को हम देख सकते हैं। कोवर्ट बिहेवियर क्या है? कोवर्ट बिहेवियर आर इंटरनल, समटाइम्स इट हैपेंस। हम फील कुछ कर रहे होते हैं और कह कुछ और रहे होते हैं, या दिखा कुछ और रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल, हम इसको ऐसे समझ सकते हैं कि एक टीचर है या फिर कोई एक एम्प्लॉई है, और वो कंपनी का जो बॉस है वो उसको बुलाता है, वो ऑफिस में जाता है, वहाँ पर उसको डांट लगाई जाती है, या किसी भी चीज़ को उसको लेकर क्रिटिसाइज़ किया जाता है। तो वहाँ पर जो एम्प्लॉई है उसके अंदर बहुत ज़्यादा एंगर भी होगा कई चीज़ों को लेके, जो गलती उसने नहीं की उसके लिए उसको टोका जा रहा है, क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है, बट वो जो एंगर है वो अपने बिहेवियर में शो नहीं कर सकता। दैट इज़ कॉल्ड कोवर्ट बिहेवियर। द नेक्स्ट टॉपिक इज साइकोलॉजी एज अ डिसिप्लिन। साइकोलॉजी, दो इट इज़ अ वेरी ओल्ड नॉलेज डिसिप्लिन, इज़ अ यंग साइंस। द फर्स्ट लेबोरेटरी ऑफ साइकोलॉजी वॉज इस्टेब्लिश्ड इन 1879 इन लिप्जिक। स्टूडेंट, दिस टर्म इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट, ओके। यहाँ डिसिप्लिन मीन्स स्ट्रीम है कि साइकोलॉजी साइंस है या फिर सोशल साइंस। एज वी हैव डिस्कस्ड दैट साइकोलॉजी स्टडीज बिहेवियर, एक्सपीरियंस एंड मेंटल प्रोसेसेस। इट सीक्स टू अंडरस्टैंड एंड एक्सप्लेन हाउ द माइंड वर्क्स एंड हाउ डिफरेंट मेंटल प्रोसेसेस रिजल्ट इन डिफरेंट बिहेवियर्स। जब हम किसी को ऑब्जर्व करते हैं, देन हमारा पॉइंट ऑफ व्यू और अवर वेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग द वर्ल्ड इन्फ्लुएंस अवर इंटरप्रिटेशंस ऑफ देयर बिहेवियर्स एंड एक्सपीरियंसेस। फॉर एग्जाम्पल, इफ समवन डिसलाइक्स वर्किंग वुमेन, देन अगर हम उससे वर्किंग वुमेन के बारे में कुछ लिखने के लिए कहें, तो वह उनको गलत या नेगेटिव वे में ही डिस्क्राइब करेगा, बिकॉज जो उसके खुद के थॉट्स हैं वर्किंग वीमेन को लेकर, वो उसको बायस्ड बना देंगे। साइकोलॉजी ट्राई टू मिनिमाइज सच बायसेस इन देयर एक्सप्लेनेशंस ऑफ बिहेवियर एंड एक्सपीरियंस इन वेरियस वेज, एंड इस पर्पस को पूरा करने के लिए साइंटिफिक रिसर्च की जाती है, उसकी रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी निकाली जाती है, जिससे रिजल्ट बायस्ड ना हो। साइकोलॉजी एज अ नेचुरल साइंस। The first point is study of biological and physical science. इसमें हम biological and physical science को study करते हैं। As I told you before, we experiment in the psychological laboratory. तो वहाँ हम बहुत सारी brain की activities को measure करते हैं। तो physical और biological science दोनों को साथ लेकर चलते हैं। Next point is to explain human behavior. अब ये बायोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल टेस्टिंग हम करते क्यों हैं? बिकॉज हम ह्यूमन के बिहेवियर को स्टडी करना चाहते हैं, एंड वी हैव स्टडीड बिफोर दैट द एम ऑफ साइकोलॉजी इज़ टू स्टडी मेंटल प्रोसेस, एक्सपीरियंस एंड बिहेवियर। द थर्ड पॉइंट इज डाटा कलेक्शन। डाटा कलेक्शन किस तरह से होता है नेचुरल साइंसेज में? As we know that in natural sciences experiments controlled situations में conditions में किए जाते हैं। Like आपने 10th class में science में कुछ experiments students किए होंगे, आपने laboratory में जाकर temperature को कभी control किया होगा, तो कभी atmospheric pressure को कम किया होगा। In the same manner, in a psychological testing, noise, distraction etc. are being controlled by the experimenter. The next point is study cause and effect relation. Means जब हम controlled condition में रखते हैं, तब उसका क्या effect result पर होता है? Like in science experiments, if we control temperature, तब उसका effect हम एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट पर देखते हैं। इन द सेम वे, इन अ साइकोलॉजिकल टेस्टिंग वी कंट्रोल सम सिचुएशंस। फॉर एग्जांपल, इफ वी डू अ मेमोरी टेस्ट,
देन हम कुछ वर्ड्स की लिस्ट बनाते हैं, टाइम सेट करते हैं कि कितने टाइम तक हमें वर्ड्स को, सब्जेक्ट्स को शो करना है. लास्ट इज हाइपोथेटिको डिडक्टिव मॉडल. द मॉडल सजेस्ट डेट साइंटिफिक एडवांसमेंट कैन टेक प्लेस इफ यू हैव अ थ्योरी टू एक्सप्लेन अ फिनोमेना. डियर स्टूडेंट, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट मॉडल. हाइपोथेटिक मीन एक हाइपोथीसिस बनाई जाती है जिसको डिड्यूस करके एक थ्योरी बनाई जाती है जो कि टोटली बोली जाती है. हाइपोथेटिको डिडक्टिव थ्योरी. फर्स्टली वी विल नो व्हाट इज थ्योरी. हमने सुना है कि बहुत सारी थ्योरी साइकोलॉजिस्ट ने बनाई है, लाइक मोटिवेशन थ्योरी, लर्निंग थ्योरी, परसेप्शन थ्योरी एंड सो ऑन. बट नाउ द क्वेश्चन राइजेस, व्हाट इज थ्योरी. जब हम किसी इफेक्ट के बारे में, फिनोमिना के बारे में जब कोई स्टेटमेंट देते हैं कि ये इस रीज़न से है, तो उसको हम थ्योरी मान लेते हैं या थ्योरी बना लेते हैं. थ्योरी इज अ सेट ऑफ स्टेटमेंट जिसे हमें प्रूव करना होता है. पहले हम थ्योरी सेट करते हैं, देन उसको एक्सप्लेन करते हैं. जो भी स्टेटमेंट हम देते हैं, पहले उसे लोगों के सामने एक्सप्लेन करना होता है, फिर उसे प्रूव करना होता है, तब जाकर एक प्रॉपर थ्योरी बनती है जिसे बाद में बुक्स में पब्लिश किया जाता है. नाउ हाइपोथेटिको डिडक्टिव थ्योरी में हम एक हाइपोथीसिस लेते हैं. हाइपोथीसिस क्या है? एक स्टेटमेंट लेते हैं, फिर हम डाटा कलेक्शन करके उसे ट्रू या फॉल्स प्रूव करना होता है. अगर आपकी हाइपोथीसिस ट्रू हो जाती है तो आपकी थ्योरी कैसी हो जाती है? प्रूव हो जाती है, फैक्चुअल हो जाती है. बट अगर हाइपोथीसिस फॉल्स हो जाती है, तब हमें एक दूसरी हाइपोथीसिस बनाकर थ्योरी को प्रूव करना होता है. डेट इज कॉल्ड हाइपोथेटिको डिडक्टिव मॉडल. सो ये मेथड कहाँ यूज होता है? साइंस में. दिस इज टोटली अ साइंटिफिक मेथड बिकॉज वी टेस्ट इन कंट्रोल्ड कंडीशंस. अब कंट्रोल्ड कंडीशंस क्या है? कंट्रोल्ड कंडीशंस मीन्स जैसा चाहे वैसा एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करा सकते हैं हम अपने सब्जेक्ट को, ताकि हम डिजायरेबल रिजल्ट कैच कर सकें. और ऐसा हम किस लिए करते हैं? टू गेट फेवरेबल रिजल्ट अबाउट द हाइपोथेसिस. सो ऑन द बेसिस ऑफ आवर पॉइंट्स वी कैन सी डेट साइकोलॉजी वर्क्स एज अ नेचुरल साइंस, एज साइकोलॉजी फॉलोज द रूल्स ऑफ साइंस. In the next class, we will take psychology as a social science and some other topics also. I hope now you are able to understand the meaning of psychology and its nature. But if you have any problem, you can contact me.